दोस्तों जब भी आप अपना फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने चाहते हो और वहाँ पर किसी का भी स्टोरी अगर आप ओपन करते हो तो उसका जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो सुनने को नहीं मिल रहा है। अगर आप भी इस तरह का प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो तो आप इस वीडियो को एंड तक बने रहे, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा 2 स्टेप्स बताऊंगा जिनको फॉलो करने के बाद आपके प्रॉब्लम 100% सोल्व हो जाएगा। तो आप इस वीडियो के एंड तक बने रहे और इसी तरह की और भी हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करते हुए इस वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। तो दोस्तों फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की फेसबुक पर आना है। दोस्तों फेसबुक पर आने के बाद आपको फेसबुक पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप इन्फो का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे 3 ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर सबसे कॉर्नर में क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्लियर कैश कर देना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। दोस्तों ओके करने के बाद आपको अपनी मोबाइल की प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे सर्च बार दिख जाएगा, आपको यहाँ पर सर्च करना है फेसबुक। दोस्तों फेसबुक लिख के सर्च करने के बाद आपको अपना फेसबुक दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर चेक करना है कि आपका फेसबुक यहाँ पर अपडेटेड है या नहीं। दोस्तों अगर आपका फेसबुक अकाउंट अपडेटेड नहीं है तो आपको तुरंत अपडेट कर देना है। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। दोस्तों बाहर निकलने के बाद आपको अपने मोबाइल में ऊपर से नीचे स्क्रॉल करना है। दोस्तों उसके बाद आपको अपने मोबाइल में एयरप्लेन मोड को ऑन कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पर 1 मिनट एयरप्लेन मोड में रहने देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करना है। दोस्तों स्विच ऑफ करके ऑन करने के बाद आपको अपने मोबाइल का वॉल्यूम को एक बार पूरा हाई कर देना है। दोस्तों वॉल्यूम को हाई करने के बाद आपको अपने मोबाइल की फेसबुक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं जैसे ही फेसबुक को ओपन करके स्टोरी को प्ले करूँगा तो बहुत ही आसानी से साउंड आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इसी तरह की और भी हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।